कंप्लीट हो गया। अभी कितना बेटर लगता है आपको? एक सेशन हमने कर लिया अभी पूरा। डॉक्टर साहब एक्चुअली 50% अराउंड 60-70% मेरे को सारा कुछ जा चुका हुआ है, अगर उस हिसाब से देखा जाए, जिस हिसाब से आप सेशंस बता रहे हो। अभी बताइए सर, क्या प्रॉब्लम होता है आपको? मेरी बैक में प्रॉब्लम है एंड लोअर बैक में प्रॉब्लम है, स्पाइन में पूरे में पेन है। और ये कब से है आपको? ये मेरे को हो गया अराउंड 6 मंथ्स। 6 महीने से? 6 मंथ्स हो गया मतलब। 6 महीने से आपको फील होता है? फील हो मतलब ये अभी रिसेंटली लगा लो 2 महीने, जून से मेरे को ये स्टार्ट हुई है पेन, लगा लो मेन जो हुई है। मैं गिरा था से मैं गिरा था, बहुत तेज गिरा था। अच्छा। उसके बाद से तो बुरा हाल है। ठीक है, अभी इसको हम असेस करते हैं और फिर इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। नीचे थोड़ा सा, बस दोनों हाथ पीछे करें, गर्दन सीधी रखिए, गर्दन बिल्कुल सीधी। इधर भी दर्द आता है? हाँ, पूरा दर्द। जहाँ नहीं है एंड में जो है। और इधर सर्वाइकल का भी है। सब टोटल पूरी बॉडी ही अलाइन करेंगे अभी आप। सब पूरी बॉडी ही अलाइन हो गई आपकी। क्या काम करते हैं आप? छोड़ दीजिए, लूज रखिए, बॉडी बिल्कुल रिलैक्स रखिए आप। पेन हो रही है डॉक्टर साहब। बस हो गया इधर छोड़ दीजिए उसको, अभी रिलैक्स हो जाएगा। अरे कोना ही खोलेंगे ना आपका। लंबा सांस लेना, नीचे रखनी है ना? हाँ इधर ही रहने दो आप आराम से, बिल्कुल लंबा सांस छोड़ दो। एक और लंबा सांस ले, सर इधर घुमा, एक और लंबा सांस ले, छोड़ दो, एक और छोड़ दो। ब्रीथ आउट, लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, फिर से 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 ले लो, छोड़ दो, फिर से, और लंबा सांस, छोड़ दो, फिर से, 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 छोड़ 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 लो, छोड़, लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, छोड़ो, ये मेरे हाथ में रखते, नेक को तो मैं उठा लेता हूँ, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ो, छोड़ो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, और लंबा सांस ले लो, छोड़ो, फिर से, फिर से, फिर से, और लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, सांस
लंबा सा छोड़ दो, फिर से एक और, सीधे रखो इसको, सीधे रखो, रोटेट करिए, सीधे सीधे रहो, फिर से, फिर से, दोनों हाथ ऐसे पकड़, लूज रखो, शरीर बिल्कुल लूज रखना है, लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, एक और ले लो, छोड़ दो, बस ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही, ठीक, इधर ही रहने दो, इधर ही रहने दो, इधर ही ऐसे, ठीक है, एक लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, फिर से ले लो, छोड़ दो, फिर से ले लो, छोड़ दो, बस दिन का मतलब मेरी वर्कआउट चलिए, आप और बाहर आ, मेरे को बस बस बस, इसको छोड़ दो, इसको ऐसे, बस पकड़, छोड़ दो इसको, लूज रखो, बिल्कुल लूज रखो, शरीर जितना ढीला रखोगे ना उतना फायदा, फिर से ब्रीद ब्रीद, फिर से ब्रीद आउट, एक और, एक मिनट यहाँ पे मोड़ अब एक लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, एक और, नहीं दूसरा, छोड़ दो, बस थोड़ा सा हाथ जाने दो, अब एक लंबा सांस ले लो, छोड़ो, फिर से ले लो, छोड़ दो, फिर से ले लो, छोड़ दो, बस हाँ हाँ ठीक है आराम से ले लो, इस सेशन हो जाने दो, फिर बात करेंगे हम एक बार और, छोड़ दो बिल्कुल लूज, छोड़ दो, उंगलियों के क्रैम्प्स का डॉक्टर साहब मेरा इलाज नहीं है, जेन्युइन कह रहा हूँ। ये देखो ये तो मैंने जितनी मर्जी निकलवा लो, ये तो बचपन से होता आ रहा है मेरे को, सॉरी। ठीक, छोड़ो इसको, बिल्कुल रिलैक्स रिलैक्स, हाँ छोड़ो छोड़ो, छोड़ दो, बिल्कुल रिलैक्स, ब्रीदिंग, ब्रीद आउट, छोड़ दो, आराम से बैठो, आप कुछ नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना है, आज तक ऐसे ढीले छोड़ी नहीं ना, छोड़ दो, छोड़ना सीख लो फिर, ऐसे ढीले छोड़ी नहीं ना। छोड़ दो, मेरे हाथ में दे दो, बिल्कुल एक लंबा सांस खींच लो, छोड़ दो, एक और ले लो, छोड़ दो, बस लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, एक और लंबा सांस ले लो, छोड़ दो, एक और, छोड़ दो, बस दोनों हाथ रखो, ठीक है, और नीचे रखो, और नीचे रखो, सीधे रखो, गर्दन सीधे, एल्बो आगे, एक लंबा सांस ले, बॉडी को छोड़ दो, एल्बो आगे ही रखो, एक लंबा सांस लेना, छोड़ दो, बस वॉक कर लो, हाँ वॉक कर लो, अरे मम्मा कर दिया आपने तो ये घूम, उनको बहुत प्रॉब्लम है। मम्मा बोन ही अंदर हो गई है, वो जो बोन मेरे को जो फील होती थी ना, इतने टाइम से फील होती थी, वही अंदर हो गई है, एक्चुअली फील हो रही है मेरे को, अपनी वो बैकबोन फील हो रही है। चेक करेंगे फिर आपसे बात करेंगे, मैंने टच कर रहा हूँ, ये इतने टाइम बाद मैंने ये चीज फील करी है अपनी। ये जो होता है ना अलाइनमेंट इसीलिए होता है,
अलाइनमेंट का मतलब ही यही होता है जैसे गाड़ी कि का आपकी अलाइनमेंट खराब होता है, पूरी बॉडी खुल जाए और फिर से आपकी बॉडी तो अपने husband को वापस लेके से शुरू कर दे। Because we are not applying anything. कुछ This भी is a नहीं, natural thing. जीरो साइड इफेक्ट है। This is a natural thing. तो मैं पता Natural। एक साल से इसको कह रही हूँ, कैरोथेरेपी के बारे में मैंने पढ़ा पता था। ये इसका स्टूडियो है ना, बिल्कुल स्टूडियो से एक शॉप छोड़ के वहाँ पे कैरोपैथी का क्लिनिक है बहुत बड़ा, अच्छा लेकिन मैं वहाँ कभी कोई देखा नहीं है पेशेंट। Movement थोड़ी कर सकते हाँ, आओ अभी आगे झुक के बताओ पूरा। वेरी नाइस, पीछे झुक के बताओ। हाँ, पीछे की तरफ झुक के बताओ। ठीक है, रोटेट करके बताओ। दूसरी तरफ रोटेट करके बताओ। बच्चे निकल रहे हैं। बढ़िया, बस बस। यहाँ पे अब यहाँ पे छोड़ यहाँ से थे एक यहाँ पे भी थी। मैं बताऊंगा, फिर कोई दिक्कत नहीं, इसका साइड इफेक्ट जीरो है। और दूसरी चीज़ की जब पूरी बॉडी अलाइन होगी ना, तो आपकी एनर्जी जो है ना, जैसे काम करते करते आप थक जाते हैं या लगता है कि इरिटेट हो रहा है, स्टिफ हो रही है, काम करने का सारी चीज़ें एक्चुअली improve हो डॉक्टर जाएंगी। मेरा है डिटेलिंग का काम, उसमें पॉलिशर आपको जो कार पॉलिशर होता है वो जो ये सामने खुला हुआ है कार्स का वैसे टाइप मैं खुद करता हूँ। बतेरे काम में आई हैव स्टाफ, बट मैं खुद करना भी पसंद करता हूँ, तो उसमें बैठ के ऐसे काम है। हाँ हाँ, ठीक है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ये करने में कोई दिक्कत नहीं। सर डॉक्टर इसमें ही फर्क आ गया। पहले तो करता था पूरा ऐसे हो जाता था, पूरा मतलब हम वो वाला हम हो अभी जाता कल टाइम है ना, उसके बाद भी कंप्लीट हो गया। अभी कितना बेटर लगता है आपको? एक सेशन हमने कर लिया अभी पूरा। डॉक्टर साहब एक्चुअली 50% अराउंड 60-70% मेरे को सारा कुछ जा चुका हुआ है, अगर उस हिसाब से देखा जाए जिस हिसाब से आप सेशंस बता रहे हो। बट अपने हिसाब से मैं देखूं, मेरे को और सेशन की जरूरत नहीं है, मैं इतना ज़्यादा फर्क पड़ चुका है मेरे को ऑलरेडी। मैं जिस हिसाब से आया था, मेरे को खुद को फील हो रहा है इस टाइम पे कि मेरी बॉडी स्ट्रेट हो चुकी है। पहले मेरे जो शोल्डर्स थे वो भी ऐसे थे, अब वो भी स्ट्रेट हो चुके हैं। ठीक एंड डॉक्टर साहब ये पेन टच करने में खत्म हो गई है, पीछे की बैक पेन बोन फील हो रही है मेरे को, मतलब अंदर का बैकबोन प्रॉपर फील हो रही है, जो वो निकली हुई थी बोन वो भी फर्स्ट सेशन के अंदर ये आपने इतना ज्यादा अच्छा रिजल्ट निकाल दिया। मतलब ओवरऑल आपको जो है सेटिस्फाइड है सेशन से? आई एम वेरी हैप्पी डॉक्टर साहब, लाइक एक्चुअली मैं आई रेकमेंड अ लॉट ऑफ पीपल। फर्स्ट ऑल अपने फादर को लेके आऊंगा मैं यहाँ पे। ठीक है, ठीक हाँ है। जी, हाँ जी। इसका जो क्या होता है ना, मैं आपको बता देता हूँ, ये हर एवरी मंथ और एवरी 3 मंथ बॉडी के काम के अकॉर्डिंग होता है। एक बारी बॉडी हर किसी को अलाइन करवाना चाहिए। उससे क्या होता है कि आपकी पूरी बॉडी जब अलाइन रहती है ना, तो आपका वर्क एफिशिएंसी भी बढ़ जाता है, ऊपर से आपकी टायरनेस जो है वो खत्म हो जाती है। ऑफ कोर्स डॉक्टर साहब, अगर सारी ये- टायरनेस जो है वो पेन भी चली जाती है। ये जो है क्यूरेटिव भी है, प्रिवेंटिव भी है। अगर किसी को दर्द है तो उसके लिए क्यूरेटिव है, आगे के सेशन हम प्रिवेंटिव देते हैं। प्रिवेंटिव किसी को नहीं है तो उसके लिए प्रिवेंटिव है कि आगे आगे जो भी फ्यूचर में नहीं होगा, फ्यूचर में ये सारी प्रॉब्लम नहीं हो। इतना आगे वर्स्ट केस ना जाए। हाँ, इसके लिए हम प्रिवेंटिव भी करते हैं। ठीक है, ठीक तो ये प्रिवेंटिव भी है, क्यूरेटिव भी है, जिस हिसाब से होता है उस हिसाब से। बाकी आप आइए नेक्स्ट सेशन। Subscribe now and press the bell icon.